अरे रुक जाओ, इतनी तेज मत उड़ो, मेरी आंखें घूम रही हैं। क्या तुम नीचे आकर मेरे साथ इस नरम घास पर नहीं खेल सकती? हाहा शेरू, अगर हम नीचे आ गए तो तुम हमें पकड़ लोगे। तुम्हारे पंजे तो बड़े बड़े हो रहे हैं। नहीं बाबा, मैं तो बस तुम्हारे रंग बिरंगे पंखों को छूकर देखना चाहता हूँ। क्या जंगल का राजा अपने दोस्तों के साथ खेल भी नहीं सकता?